क्या आप भी मोशन वीडियो बनाना चाहते हैं डिकोडिंग वाईटी एंड एक्सप्लेन वाईटी की तरह? जैसे कि आपने देखा होगा डिकोडिंग वाईटी के वीडियो पर कि वो नोटों की गड्डी, इमोजी एंड वीडियो क्लिप कहाँ से लाते हैं। तो आज हम आपको देने वाले हैं 400 से ज़्यादा मोशन बैकग्राउंड क्लिप एंड मोशन वीडियो क्लिप बैकग्राउंड म्यूजिक बिल्कुल फ्री। तो स्वागत है आपका अपने गौरी वाईटी यूट्यूब चैनल पर। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज हम आपको 5 ऑफिशियल वेबसाइट बताने वाले हैं जहां से आप मोशन वीडियो क्लिप एंड बैकग्राउंड इमेजेस एंड साउंड इफेक्ट ले सकते हैं। पहला है maxkit.com, दूसरा है pixels.com, तीसरा है pixabay.com, चौथा है unsplash.com और पांचवा है freepik.com। यहाँ से आप बिल्कुल कॉपीराइट फ्री मोशन वीडियो क्लिप एंड बैकग्राउंड इमेजेस एंड साउंड इफेक्ट ले सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।